गुड मॉर्निंग एवरीवन एंड वेलकम टू द क्लास. वी आर डूइंग द चैप्टर अंडरस्टैंडिंग सेक्युलरिज्म एंड अंडर दिस चैप्टर वी आर सीइंग इंडियन सेक्युलरिज्म. द ऑब्जेक्टिव्स ऑफ इंडियन सेक्युलरिज्म इज टू प्रिवेंट, थ्री ऑब्जेक्टिव्स आर देयर, वी हैव डिस्कस्ड अबाउट इट. फर्स्ट इज टू प्रिवेंट इंटर कम्युनिटी डोमिनेशन, सेकेंड इज टू प्रिवेंट द इंट्रा कम्युनिटी डोमिनेशन, एंड द थर्ड इज टू गिव रिलीजियस फ्रीडम टू इंडिविजुअल्स. And we have seen that the state of India has adopted various ways to achieve these objectives. The first way is to is the non-interference by the religion in the matters of state. State ke affairs mein religion ka koi bhi interference nahi hoga. Second is that state will not interfere in the matters of religion. Okay, this is very important to understand. First is the religion. Will not interfere in the affairs of a state. Second is the state will not interfere in the matters of religion. And the third one is that the state will intervene in the religious practices. So पहला जो एग्जाम्पल है कि स्टेट के मैटर्स में रिलीजन का इंटरफेरेंस नहीं होगा, इसका हमने एक एग्जाम्पल देखा जहाँ कि हम देख रहे हैं कि गवर्नमेंट स्कूल्स में रिलीजियस फेस्टिवल्स आर नॉट सेलिब्रेटेड. इवन ड्यूरिंग द मॉर्निंग प्रेयर इट शुड नॉट बी रिलेटेड टू एनी रिलीजन. दिस इज द रिलीजन विल नॉट इंटरफेयर इन द अफेयर्स ऑफ स्टेट. The second is the state will not interfere in the religious matters. Like जब हमने देखा कि परमजीत is a Sikh and he is wearing a pagri, that is why he will not be fined for not wearing helmet. And the third is the state will intervene. State will intervene in the religious matters if any religious practice is against a particular group. Like untouchability, the practice of untouchability which was prevalent in Hinduism, that practice was against a particular community, the so-called lower caste. They were considered untouchable, they were excluded, they were discriminated against. So when our constitution came into existence, in this constitution untouchability was completely abolished. So this is intervention. The government intervenes in order to prevent this atrocities, in order to prevent this discrimination and exclusion of a particular group of people. Okay, in the similar way, Hindu Code Bill, which is related to the Succession Act, that was also changed in 2005. Now the women of the family has also got this their right in the ancestral property. Earlier it was only given to the male members of the family, but now all the female members are equal, they are equal, they have equal right in the ancestral property. So this is also very important to uplift the status of women in the society. Okay, and in the similar way, triple talaq was banned by making a law.
This is also an example of intervention in which the government is intervening in the religious matters because the religious practice is against a particular group of people of that religious community. ठीक है, तो पॉजिटिव पर्पस से स्टेट जो है वो इंटरवेंशन कर सकती है. इंटरवेंशन का जो मेन बेसिस है वो ये है कि अगर कोई भी रिलीजियस प्रैक्टिस ऐसा है जिसके कारण किसी तरह का एट्रोसिटी हो रहा है तो उसको रोकने के लिए. नॉट ओनली दिस, मेनी टाइम्स मेनी कंट्रीज आर सच दैट दे इंटरवीन इन द फॉर्म ऑफ सपोर्ट ऑल्सो. आर कंट्री इज ऑल्सो लाइक दैट. We our constitution grants this right to the religious communities to set up their own schools and colleges. They can set up, you know, and they can be given financial aid by the state. There will not be any kind of discrimination, or we can say that the state cannot say that it is a religious. It is the school or college which is going to be going to come into existence is related to a religion, so it the state will not give it financial aid because the state is a secular state, so it is not applicable there. In spite of being a secular state, our country, our constitution gives this right to the religious communities that they can set up their own religious their own schools and colleges in order to promote their culture and religion, and the state will give them financial aid also. This is important. Okay, so this intervention is in the form of support. एंड जो पहले हमने एग्जाम्पल देखा जहाँ पे अनटचेबिलिटी को हटाया जा रहा है, इनहेरिटेंस का जो राइट है उसमें चेंजेस लाया जा रहा है, तो दैट इज फॉर व्हाट पर्पस, दैट इज उसमें रोका जा रहा है ना. और यहाँ पर सपोर्ट किया जा रहा है कि वो अपने कल्चर को प्रमोट करने के लिए एजुकेशनल इंस्टीट्यूट सेटअप कर सकते हैं. सो दिस इज दीज आर द वेरियस वेज थ्रू विच द इंडियन स्टेट tries to achieve the objectives of a secular state. Okay, now what we find that this Indian secularism and the secularism which is adopted in other democratic countries is different, especially the secularism of Western countries. If we see the secularism which is adopted in the Western countries and the Indian secularism are different from each other. So now we will focus on this issue, that what is the difference between Indian secularism and the secularism of other democratic countries. The difference between Indian secularism and secularism of other democratic countries.
ठीक है, इन दोनों के सेकुलरिज्म में क्या डिफरेंस है वो हमें अब देखेंगे। देखिए, जो डिफरेंस है वो मेन इसी इंटरफेरेंस को लेकर है। ठीक है, कुछ जो ऑब्जेक्टिव्स हैं जो कि हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में जिसको इंक्लूड किया गया है एक सेक्युलर कंट्री का, वो सेम है जैसे कि वेस्टर्न कंट्रीज़ में है, अदर डेमोक्रेटिक कंट्रीज़ में कुछ ऑब्जेक्टिव सेम है। लाइक एक जो हमारा ऑब्जेक्टिव है दैट फ्रीडम ऑफ रिलीजन, जो कि हमारा कॉन्स्टिट्यूशन हमें देता है, एवरी इंडिविजुअल हैज़ दिस फ्रीडम ऑफ रिलीजन। तो इफ़ वी कंपेयर दिस दिस ऑब्जेक्टिव ऑफ इंडियन सेकुलरिज्म, इट इज़ सिमिलर इन US also. In US also, we find that their first amendment was done to the US Constitution, and in this Constitution, it was prohibited that the legislature will not make any law which prohibit the free exercise of religion. There should be free exercise of religion, means freedom of religious freedom of the individual should be there, and the legislature should not make any law which prohibit this free exercise of religion. And the another part of this amendment is that the legislature will not make any law respecting an establishment of religion. So this is the term which is used in the amendment to the US Constitution, respecting an establishment of religion. What does it mean? जो कॉन्स्टिट्यूशन में अमेंडमेंट हुआ वो ये कह रहा है कि लेजिस्लेचर जो है वो नहीं करेगी, द कॉन्स्टिट्यूशन इज प्रोहिबिटिंग द लेजिस्लेचर फ्रॉम मेकिंग एनी लॉ विच रिस्पेक्ट एन एस्टेब्लिशमेंट ऑफ रिलीजन। ओके, सो ये नहीं होगा, देर विल नॉट बी एनी लॉ, द लेजिस्लेचर विल नॉट मेक एनी लॉ which respect the establishment of religion. It means that the legislature cannot declare any religion as the official religion of the state. As we have also adopted this, our country also has no official religion. तो ये constitution में वहाँ पर amendment करके इस चीज़ को लिया गया कि किसी भी रिलीजन को वो एस्टैब्लिश नहीं करेगी एज ऑफिशियल रिलीजन, है ना, और कोई भी ऐसा लॉ नहीं बनाएगी जिससे कि जो इंडिविजुअल्स हैं उसके रिलीजियस फ्रीडम में कर्टेलमेंट होता हो। ठीक है, सो दीज टू थिंग्स विल नॉट बी डन बाय द लेजिस्लेचर, रिस्पेक्टिंग एन एस्टैब्लिशमेंट ऑफ रिलीजन, एंड सेकेंड इज द फ्री एक्सरसाइज ऑफ religion. So according to the first amendment of the US Constitution, जो legislature है उस पर रोक लगा दिया गया कि वो ऐसा कोई भी काम इन दोनों में से कुछ भी नहीं करेगी, and this is similar to our country. हमारी कंट्री में भी इसी तरह की बातें हैं, हमारी कंट्री में भी कोई भी ऑफिशियल रिलीजन नहीं है कंट्री का, एंड ऑल द इंडिविजुअल्स हैव रिलीजियस फ्रीडम, है ना। तो ये यहाँ तक हम सेम हैं, अगर इंडियन सेकुलरिज्म और वेस्टर्न कंट्रीज के सेकुलरिज्म को देखें तो यहाँ तक हम दोनों में सिमिलैरिटी है। सो डिफरेंस कहाँ पे आता है, अगर हम इंडियन सेकुलरिज्म और अदर डेमोक्रेटिक कंट्री के सेकुलरिज्म को देखें तो यहाँ तक हम सब एक हैं कि हमारे यहाँ भी इंडिविजुअल्स को रिलीजियस फ्रीडम है, कोई ऑफिशियल रिलीजन नहीं है,
और किसी भी रिलीजन को प्रायोरिटी नहीं दी जाती है, ऑल रिलीजन्स आर ट्रीटेड इक्वली। तो डिफरेंस कहाँ है? डिफरेंस जो है वो इंटरफेरेंस की बात है, जहाँ पर हम सेपरेशन करते हैं कि सेकुलरिज्म का मतलब होता है कि देयर शुड नॉट बी एनी काइंड ऑफ रिलेशनशिप बिटवीन रिलीजन एंड स्टेट, देयर शुड नॉट बी एनी काइंड ऑफ इंटरफेरेंस बिटवीन द टू। यहीं पर डिफरेंस आ जाता है। डिफरेंस ये आता है कि इंडियन सेकुलरिज्म में हम क्या देखते हैं कि इंटरफेरेंस नहीं है, द स्टेट द रिलीजन कैन नॉट इंटरफेयर इन द मैटर्स ऑफ स्टेट, है ना। रिलीजन का कोई इंटरफेरेंस नहीं होगा स्टेट के मैटर्स में, और स्टेट भी रिलीजन के मैटर्स में इंटरफेयर नहीं करती है, है ना। ये हमने अभी देखा है। लेकिन कुछ ऐसे मैटर्स हैं कई मामलों में जिसमें कि स्टेट इंटरवीन करती है, ये हमारी कंडीशन है। अब यूएस में क्या होता है? इन यूएस देयर इज कंप्लीट सेपरेशन, देयर इज नो इंटरवेंशन ऑफ द स्टेट इन द मैटर्स ऑफ रिलीजन, नो एकदम कंप्लीट सेपरेशन है। यही आपको यही समझना है थोड़ा सा, है ना। यूएस में क्या होता है? ये स्टेट है, ये रिलीजन है, ये जो सेपरेशन है ये एकदम कंप्लीट सेपरेशन है। ना तो स्टेट रिलीजन के मैटर्स में इंटरफेयर करेगा और ना रिलीजन स्टेट के मैटर्स में इंटरफेयर करेगा। अभी जैसे हमने अपने यहाँ देखा कि स्टेट कैन इंटरफेयर इन द मैटर्स ऑफ रिलीजन, जैसे कि अनटचेबिलिटी को ख़त्म करने के लिए किया गया, है ना। इनहेरिटेंस का जो सिस्टम था उसमें चेंज लाया गया, ट्रिपल तलाक के लिए किया गया, है ना। देन जो माइनॉरिटीज़ हैं, रिलीजियस माइनॉरिटीज़ हैं, उनको ये राइट दिया गया है कि वो अपने लिए एजुकेशनल इंस्टीट्यूट सेटअप कर सकते हैं, राज्य उनको एड देगा। तो ये क्या है, यहाँ पर हम इंटरफेयर हो रहा है हमारे यहाँ स्टेट का, है ना। लेकिन ये अगर हम यूएस को देखें तो ये दोनों ही बिल्कुल भी नहीं है। ना तो स्टेट रिलीजन में इंटरफेयर करेगा, ना रिलीजन स्टेट में इंटरफेयर करेगा। और इसमें ये भी है कि जैसे कि हमारे यहाँ है कि पगड़ी अगर लगी है तो कोई हेलमेट की ज़रूरत नहीं है, लेकिन वहाँ पर इस तरह का आप रिलीजियस सिंबल्स को यूज़ नहीं कर सकते हैं पब्लिक प्लेस में। पगड़ी टर्बन इज कंसिडर्ड एज रिलीजियस सिंबल। जैसे कि हम देखेंगे फ्रांस में फरवरी 2004 में एक वहाँ पर लॉ बनता है, और इस लॉ में क्या कहा जाता है कि जो स्टूडेंट्स, कोई भी स्टूडेंट जो है उनको किसी भी तरह का कोई ऐसा रिलीजियस या कॉन्स्पिशियस रिलीजियस चीज़ें नहीं पहननी है, लाइक जिससे उनका उनकी आइडेंटिटी को जानने में दिक्कत हो, उनको पहचानने में परेशानी हो, वो अपनी अपने आप को जो वेल जिसको कहते हैं कवरिंग किसी भी तरह का करके वो नहीं चल सकते हैं, या फिर किसी भी पॉलिटिकल साइन को या सिंबल को नहीं यूज़ कर सकते हैं। लाइक जो मुस्लिम्स होते हैं वो हेड स्कार्फ लगाते हैं, बाल अपना ढक के चलता है, अगर बुरका नहीं भी पहने हैं तो इतना वो मतलब कई सारी जगहों में ऐसा भी होता है कि वो हेड स्कार्फ लगाते हैं, बाल उनका ढका होना चाहिए अकॉर्डिंग टू देयर रिलीजन। तो जो फ्रांस में ये जो लॉ बना 2004 में, इस लॉ ने उसको प्रोहिबिट कर दिया कि वो ऐसा नहीं कर सकते। या फिर जो ज्यूज़ होते हैं वो स्कल कैप पहनते हैं, मुस्लिम्स भी पहनते हैं, तो वो वैसा स्कल कैप आप अगर कोई भी स्टूडेंट वो लगा करके पहन करके आ रहा है तो उसको स्कूल से एक्सपेल कर दिया जाएगा, ये नया लॉ बना। इसी तरह से कोई अगर जैसे क्रिश्चियंस जो होते हैं वो क्रॉस पहनते हैं गले में, है ना, तो बड़ा छोटा क्रॉस पहनिए, ऐसा क्रॉस जो कि बहुत विजिबल ना हो। तो अगर कोई बहुत बड़ा इस तरह का क्रिश्चियन क्रॉस पहन रहा है तो वो सारी चीज़ें जो हैं वो स्टूडेंट्स अगर कोई भी इस तरह के चीज़ों को पहन रहा है, जो भी रिलीजियस सिंबल्स हैं, साइंस हैं, कोई कॉन्स्पिशियस कपड़े वेयर कर रहा है, तो ये सारी चीज़ें जो हैं करने वाले स्टूडेंट को एक्सपेल कर दिया जाएगा, ये नया लॉ बना। इस लॉ से क्या हुआ कि प्रॉब्लम्स आई, क्योंकि जो फ्रांस में
जैसे फ्रांस के पहले के जो कॉलोनीज थे अल्जीरिया, ट्यूनीशिया, मोरक्को, इन सब कंट्रीज से बहुत सारे माइग्रेट होकर के लोग आए थे जो कि हेड स्कार्फ लगाते थे, जिनके घर की जो लड़कियां थी वो लड़कियां हेड स्कार्फ लगा करके चलती थी, तो हेड स्कार्फ लगाना उन्होंने बैन कर दिया। तो ये जो लोग थे अल्जीरिया, ट्यूनीशिया और मोरक्को के, उन्होंने रेजिस्टेंस किया, रेजिस्ट किया कि ये नहीं होना चाहिए, ये गलत लॉ है, लेकिन वो लॉ जो है वो ऑपरेशनल है। और इसके बाद इस तरह के कोई भी स्टूडेंट अगर हेड स्कार्फ लगा के आ रहे हैं या स्कल कैप पहन रहे हैं या बड़े बड़े साइज का वो क्रॉस पहन के आ रहे हैं तो उनको एक्सपेल कर दिया गया। ठीक है, तो इस तरह से ये क्या है, हमारे यहाँ ये नहीं है, हमारे यहाँ इस तरह का सेक्युलरिज्म नहीं है। जैसा कि हमने देखा परमजीत ने पगड़ी लगाई है तो उसको कोई बैन, उसको कोई उसे फाइन नहीं लिया जाएगा, बिकॉज पगड़ी लगाना उसके रिलीजन का प्रैक्टिस है। तो ये कंप्लीट सेपरेशन है वहाँ पे, रिलीजन शुड नॉट इंटरफेयर इन द मैटर्स ऑफ स्टेट। कोई भी रिलीजियस सिंबल आप पब्लिकली नहीं दिखा सकते हैं, स्टेट भी जो है वो रिलीजियस मैटर्स में इंटरवीन किसी भी तरह से नहीं करेगा। अब अगर इंडिया को हम देखें तो इंडिया में क्या है, एक तरफ स्टेट है, एक तरफ रिलीजन है ना। तो जो स्टेट है ये जरूरी है कि रिलीजन विल नॉट इंटरफेयर इन द मैटर्स ऑफ स्टेट, ये तो हमारा सही है। We have also adopted this key, the religion will not interfere in the matters of state, and state will also not interfere in the matters of state, but in some cases the state can intervene. किस तरह के matters में state intervene कर सकता है, यहाँ पर हम एक नए term को समझेंगे, and that is principled distance. The Indian state has maintained a principled distance with the religion. उनका जो इंडियन स्टेट का जो रिलीजन से डिस्टेंस है, जो सेपरेशन है, दैट इज ऑन द बेसिस ऑफ सम प्रिंसिपल। वॉट डज इट मीन प्रिंसिपल डिस्टेंस का हम क्या मतलब समझते हैं, दिस इज एन इम्पॉर्टेंट टर्म, प्रिंसिपल डिस्टेंस। द स्टेट विल मेंटेन अ प्रिंसिपल डिस्टेंस विथ द रिलीजन, डिस्टेंस होगा और उस डिस्टेंस का जो बेसिस है वो बेसिस कुछ प्रिंसिपल्स होंगे। कौन से वो प्रिंसिपल्स होंगे, वो प्रिंसिपल्स होंगे वो आइडियल जो हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में लिखा गया है। इन ऑर्डर टू अटेन दोज आइडियल्स विच आर लेड डाउन इन द कॉन्स्टिट्यूशन द स्टेट कैन इंटरफेयर, अदरवाइज द स्टेट विल मेंटेन अ डिस्टेंस। ठीक है, कोई भी रिलीजन अगर कोई भी इंटरफेरेंस अगर स्टेट कर रहा है रिलीजियस मैटर्स में तो वो तभी करेगा जब जो कॉन्स्टिट्यूशन में आइडियल्स दिए गए हैं वो फुलफिल नहीं हो पा रहे हैं किसी पर्टिकुलर रिलीजियस प्रैक्टिस के कारण, लाइक अनटचेबिलिटी का जो प्रैक्टिस है उसके कारण, इक्वालिटी का जो हमें फंडामेंटल राइट दिया गया है, दैट फंडामेंटल राइट इज नॉट प्रैक्टिस्ड, इज नॉट, वी विल नॉट बी इक्वल if untouchability is prevailing. So in that situation, in order to attain that goal of equality, the state has intervened, and by the constitution this untouchability was abolished. So ye isi ko hum kehte hain principled distance, hai na. Aur ye jo ideals jo ki constitution mein diye gaye hain उसके बेसिस पे ही हम ये जज करते हैं कि जो स्टेट है वो अगर इंटरफेयर कर रही है तो वो उन प्रिंसिपल्स के बेसिस पे कर रही है, यानी उन आइडियल्स के बेसिस पे कर रही है, यानी मनमाने ढंग से आर्बिट्रेरिली द स्टेट कैन नॉट इंटरफेयर इन द मैटर्स ऑफ रिलीजन। द स्टेट विल इंटरफेयर इन द मैटर्स ऑफ रिलीजन ओनली टू मेक द प्रिंसिपल्स, the ideals which are written down in the constitution practically applicable usko karne ke liye hi wo usko use karegi. theek hai, to is tarah se hamara state jo hai wo secular hai, thoda different secularism hai hamara.
अपने तरह का सेक्युलरिज्म है ना। और रिलीजियस डोमिनेशन को प्रिवेंट ये करता है, इसमें इंट्रा कम्युनिटी डोमिनेशन, दोनों तरह के डोमिनेशन को ख़त्म करने की बात की गई है। हमारा कॉन्स्टिट्यूशन हमें फंडामेंटल राइट्स देता है जो कि इन्हीं सेक्युलर प्रिंसिपल्स पे बेस्ड है ना। हमारे राइट टू फ्रीडम ऑफ रिलीजन, राइट टू इक्वालिटी, राइट टू फ्रीडम, ये सारे जो हैं वो सेक्युलर स्टेट के ही बेसिस पे बने हुए हैं, है ना। और बट इट इज़ वेरी इंपॉर्टेंट टू अंडरस्टैंड दैट ओनली बाय मेंशनिंग इन द कॉन्स्टिट्यूशन वी कैन नॉट एस्टैब्लिश अ सेक्युलर स्टेट। बाय मेंशनिंग इन द कॉन्स्टिट्यूशन डज नॉट एंश्योर द एस्टैब्लिशमेंट ऑफ अ सेक्युलर स्टेट। वायलेशंस होता है, डोमिनेशन भी है, डिस्क्रिमिनेशन भी है। अगर सोसाइटी के अंदर हम देखें तो इस तरह के चीज़ें हैं, आज भी प्रॉब्लम्स हैं हमारी सोसाइटी में रिलीजन को लेकर के। कई तरह की चीज़ें अगर हम देखें तो अनटचेबिलिटी की प्रैक्टिस भी आज है, ऐसा नहीं कि इट इज़ कम्प्लीटली एंडेड, नो, इट इज़ स्टिल देयर। तो ये जो चीज़ें हम देख रहे हैं वो क्यों है, क्योंकि अगर कॉन्स्टिट्यूशन में हमारे ये जो चीज़ें लिख दी गई हैं हम उसको अचीव करने की कोशिश करते हैं, है ना। बट ये नहीं है कि बस लिख देने से वो हमें मिल जाता है। और जब हमें ये पता चलता है, अवेयरनेस इज़ वेरी इम्पॉर्टेंट, है ना। लोगों के बीच में अवेयरनेस होना चाहिए कि हाँ, हमारा कंट्री सेक्युलर है, हमें रिलीजियस फ्रीडम मिला हुआ है और किसी भी तरह के डोमिनेशन को कॉन्स्टिट्यूशन ने एंड किया है, ताकि अगर कभी भी इस तरह की चीज़ों का वायलेशन होता है तो हम आवाज़ उठा सकें, प्रोटेस्ट कर सकें, लड़ सकें अपने राइट्स के लिए। ओके, सो दिस इज ऑल, योर चैप्टर इज कम्प्लीटेड, नाउ वी विल डू सम क्वेश्चंस। ओके, तो इस चैप्टर से जो एक्स्ट्रा क्वेश्चंस निकल रहे हैं हम पहले उसको देख लेंगे। यू कैन सी दैट इन योर बुक द सब टॉपिक्स आर गिवन इन द फॉर्म ऑफ क्वेश्चंस ओनली, सो इट इज़ वेरी इजी फॉर यू टू फाइंड द आंसर्स, है ना। यू कैन फाइंड इट ऑन योर ओन, इफ यू फेस एनी प्रॉब्लम यू कैन आस्क मी। ओके, तो द फर्स्ट क्वेश्चन इज व्हाट इज सेक्युलरिज्म। The first question is, what is secularism? And the answer is, secularism means that there should be separation of religion from the state, and all the individuals must have the freedom of religion. This is your answer. Okay, and now we come to the next question. The next question is, why is it important to separate religion from the state? Why is it important? Why is it important to separate religion from the state? We have discussed about it. There are two reasons. The first is that in order to set up the democratic government in reality and in meaningful way, it is important to separate religion from the state, you know, because in that situation, I'm writing down the point. Okay, so the first point is, in the absence of separation
of religion, in the absence of separation of religion from state, there will be tyranny. Tyranny means atyachar. I told you earlier also, there will be tyranny of majority religious group and the fundamental rights of all the people will not be fundamental rights of the minority group. Will be violated, है ना? So there is need to separate religion from politics. This is the first point, and the second point is I am writing down the second point also. The second point is the individuals must have the freedom of religion. And they must have the freedom to interpret and they interpret the religious teachings. And it is only possible when there is separation of religion from the state, है ना? अब हम देखेंगे next question. The next question is what are the objectives of Indian secularism? Okay, and the next question is what are the various ways in which the Indian state work to achieve the objectives of secularism? We have discussed these answers during the discussion. मैंने पॉइंट्स भी लिखा है. ओके, अगर आपको समझने में दिक्कत हो यू कैन आस्क मी, बट आई एम नॉट गोइंग टू राइट इट डाउन अगेन. ओके, एंड द नेक्स्ट क्वेश्चन इज व्हाट इज द डिफरेंस
between Indian secularism and secularism of other democratic countries, जो कि हमने लास्ट में आज डिस्कस किया है ना यूएस के साथ. सो दिस इज ऑल फॉर टुडे एंड इन द नेक्स्ट क्लास वी विल स्टार्ट ज्योग्राफी. ओके.